नमस्ते दोस्तों। कहते हैं कि हमारे घर का रसोई ही संसार की सबसे बड़ी फार्मेसी स्टोर है या औषधालय है। वहीं दूसरी तरफ ये भी कहते हैं कि सात्विक भोजन ही संसार की सबसे बड़ी औषधि है। भारतीय संस्कृति और भारतीय परंपरा में पाक शास्त्र के माध्यम से, रसोई विज्ञान के माध्यम से घर के किचन में प्रयोग होने वाले जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करके अपनी बीमारियों को खुद ठीक करने की हजारों साल पुरानी परंपरा इस देश में रही है। लेकिन आज दुर्भाग्य हम सबका है कि हम अपने उस प्राचीन, अद्भुत और रहस्यमयी ज्ञान से वंचित होते जा रहे हैं। और उससे भी बड़ा दुर्भाग्य इस बात का है कि उन्हीं ग्रंथों पर आज दुनिया के विकसित और अमीर देश रिसर्च करके, अनुसंधान करके, उनमें कही गई बातों को एक नए स्वरूप में प्रस्तुत करके हमारे ही बीच ला करके हमें अंगूठा दिखा रहे हैं और हम पर हंस रहे हैं। आप सभी को नमस्ते। आप सभी का छोटा भाई मैं अनुज। आज के इस वीडियो में आप लोगों को घर के रसोइये से बनने वाली मात्र 3 चीजों से एक ऐसी औषधि के विषय में बताने आया हूं जिसका प्रयोग करने से मोटापा जैसी गंभीर समस्या भी दूर हो जाती है। अगर किसी को भूख नहीं लगती तो उस व्यवस्था को भी ठीक करके उस आदमी को भूख लगाने में वो औषधि अद्भुत अपना रिजल्ट दिखाती है, गजब का काम करती है। अगर किसी को बहुत पुरानी खांसी आ रही है, चाहे वो सूखी खांसी हो, चाहे वो कफ के साथ निकल रही हो खांसी, या वो रक्त के साथ निकल रही हो खांसी, इन सभी तरह की खांसी को भी दूर कर सकते हैं। अगर किसी को श्वास चल रही है, श्वास बहुत तेजी तेजी के साथ चल रही है, तो उस श्वास की समस्या को भी दूर कर सकते हैं। और साथ ही साथ फेफड़ों से जुड़ा हुआ किसी भी तरह का संक्रमण इस अद्भुत औषधि से दूर हो सकता है, जिसका नाम है त्रिकटु। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हमारे घर के रसोइये में मात्र 3 प्रकार की जड़ी बूटियों को मिलाकर बनाया गया एक ऐसा योग जो कि श्वास में भी काम करता है, खांसी को भी ठीक करता है, बढ़े हुए मेद यानी मोटापे को भी खत्म करके आपको बिल्कुल हिष्ट पुष्ट बनाकर एक संतुलित शरीर की आकृति और संरचना देता है, और साथ साथ फेफड़ों से जुड़ा हुआ हर प्रकार का संक्रमण भी दूर करता है। न केवल त्रिकटु ही हम अपने घर के रसोइये से बना सकते हैं, बल्कि हमारे घर के रसोइये में उपयोग किए जाने वाले जो जड़ी बूटियां हैं, जैसे धनिया है, काली मिर्च है, दालचीनी है, तेज पत्ता है, लौंग है, इलायची है, जावित्री है, जायफल है, ये अलग अलग प्रकार की जड़ी बूटियों के संयोग से हम अपने शरीर की 75% चिकित्सा भी कर सकते हैं। बस हमें थोड़ी सी जानकारी और थोड़े से ज्ञान की आवश्यकता है। यदि इस तरह की जानकारियों को आप जानने में इंटरेस्टेड हैं, यदि आप आयुर्वेद को सीखने में रुचि रखते हैं, तो स्वदेशी शंखनाद परिवार आप सभी के लिए अष्टांग हृदयम स्वाध्याय की कक्षा और अष्टांग आयुर्वेद की साप्ताहिक कक्षा चला रहा है, जिसमें जुड़ करके भी आप आयुर्वेद की बहुत सारी जानकारियों को प्राप्त कर सकते हैं। समय न बिताते हुए चलिए जानते हैं कि त्रिकटु बनाने के लिए हमें सबसे पहले किन किन चीजों की जरूरत पड़ती है। दोस्तों, त्रिकटु एक ऐसी औषधि है जिसे 3 प्रकार के औषध द्रव्यों को यानी 3 प्रकार के मसालों को मिला करके आम भाषा में कहें तो बनाया जाता है, जिसमें सबसे पहली जो औषधि होती है उसे सौंठ कहते हैं, दूसरा होता है जिसे काली मिर्च कहते हैं, और तीसरे की आवश्यकता पड़ती है जिसे पीपल कहते हैं। पीपल, सौंठ और काली मिर्च, इन 3 प्रकार के औषधियों के संयोग से जो आयुर्वेदिक द्रव्य बनता है उसे त्रिकटु कहते हैं। बाजारों में भी वो त्रिकटु मिल जाता है, हम घर पर भी वो त्रिकटु बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए आपको काली मिर्च, सौंठ और पीपल को तीनों को आपस में कूट करके उनको चाल करके महीन पाउडर बना लेना है।
और बाद में इस त्रिकटु को आधे चम्मच की मात्रा में यदि आप शहद के साथ मिला करके सेवन करते हैं तो अद्भुत परिणाम देखने को मिलेगा। यह इतनी अच्छी औषधि है दोस्तों कि यह शरीर की स्थूलता, शरीर के बढ़े हुए मोटापे का, शरीर के बढ़े हुए कफ का, शरीर में बढ़ी हुई खांसी का, श्वास का, फील पांव का जिसको फाइल एरिया कहते हैं, जिसमें पैर हाथ बिल्कुल सूज जाते हैं, जिसमें स्वेलिंग आ जाती है, पानी भर जाता है, इन सभी तरह की समस्याओं का अकेला विनाश करने वाला सिंह के समान ये औषधि कहा जाता है। आप इसे अपने घर पर जरूर बनाएं और लोगों को भी इस तरह की औषधियां बनाने के लिए जरूर बताएं। न सिर्फ आप लोगों को बताएं ही, बल्कि आप चाहें तो इस योग को बनाकर आप अपने घर में भी रख सकते हैं और दूसरों को भी दे सकते हैं, ताकि वो अपनी समस्याओं में इस त्रिकटु का उपयोग कर पाएं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको इस तरह की जानकारियों को जानना समझना अच्छा लगता है, आप इस तरह की जानकारियों को पाना चाहते हैं, तो आप इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करके घंटी का जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। और यदि आपको लगता है कि इस तरह की जानकारियां आपको मिलती रहनी चाहिए, तो आप स्वदेशी शंखनाद परिवार के साथ लगातार जुड़े रह सकते हैं, जिसका फॉर्म मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से आप जुड़ने का फॉर्म भी पता कर सकते हैं। अगर आप स्वदेशी उत्पादों का उपयोग करते हैं अपने जीवन में, अगर आप रसायन मुक्त उत्पादों का उपयोग करते हैं अपने जीवन में, जो कि केमिकल फ्री हों, हैंडमेड हों और अपने देश के स्वदेशी भाइयों द्वारा बनाए गए हों, तो आप एक बार हमें सेवा का मौका भी प्रदान कर सकते हैं। इसके लिए आप गूगल पे जा करके www.swadeshichikitsaarogyakendracom टाइप करके सीधे हमारी वेबसाइट पर जा करके बहुत सारे भारत देश के बने हुए सुंदर, अद्भुत और स्वास्थ्यवर्धक उत्पाद प्राप्त कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी, एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए मैं आप सभी से विदा लेता हूं। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।